आज की हमारी स्पेशल इजी टू बेक एडिशन रेसिपी है ब्रियोश। ये एक ऐसा ब्रेड है जिसे आप एक बार खाओगे तो इसके दीवाने बन जाओगे। नॉर्मल ब्रेड से 4 गुना ज़्यादा मुलायम, स्पॉन्जी, सॉफ्ट है ये ब्रियोश। और सोने पे सुहागा ये है कि आज हम ये रेसिपी एगलेस और एग दोनों वेरिएंट्स में सीखेंगे।